So forgive me if I'm not taking a few names. Zafar Sahab hai yahan par. Hi Zafar Sahab. Manohar Sahab, aapne sound recording ka is. Matlab, it was just even today. Ek shabd yaad hai. Thank you so much. Faizal Khan Sahab hamare saath hain. Thank you so much. Really, really. I mean, forgive me if I'm not taking a double of names, but Alka ji unfortunately had to leave. But please, ladies and gentlemen, can I have the honors of all of you having a seat? And let's talk Q and QSQTS. Thank you. I'm going to, yeah. You know, yes. I understand that everyone can't come on stage, but let's keep a mic for any of the cast and crew who might want to say something. Correct. You know, while we are talking. Thank you. मकरंद को तो कुछ ना कुछ बोलना ही होगा। Mac, माइक नीचे भी रखो भाई। So I'm going to sit a little थोड़ा सा आपसे हटके। So सबसे पहले तो यही सवाल होगा कि there were these moments जहाँ पर लोग गा रहे थे, हंस रहे थे, हर एक शब्द लोगों को याद था। पहला सवाल तो यही होगा कि इस ऑडियंस के साथ ये फिल्म देखकर आपको कैसा लगा? बहुत मजा आया मुझे यार। I really loved watching this. With all of you, with everyone who loves QSQT so much, like all of us, and it was a very wonderful and warm experience that we had today. Thank you so much. Yeah, see, the difference was when we celebrated 25 years, it was in a small theater, so you know it was like a private screen. So we don't get this feeling. This, yeah, it was completely different. Yeah, that was only cast and crew. Today it's with the audience also. That's the difference. Mansoor, आपसे मैं पूछना चाहूँगी कि जब ये फिल्म लिखी गई थी और जब आपने पेश की ऑडियंसेस को उस वक्त आपको लगा था कि इस फिल्म की तकदीर जो है वो इतनी बड़ी या इतनी लंबी होगी? ऐसा तो मैं कुछ सोच नहीं रहा था. I was just trying to save my own skin. I dropped out of college. I wasted a lot of my father's money. I gave him a lot of trouble, so I was writing Jodhita, because that is a story about a useless guy. Now I couldn't write that, I was that useless. So this came along the way, and my dad says, you know, I'm writing something, and obviously he had Amar in mind to launch, and he had said, you know, he knew in his heart that a good love story hasn't come for a long time. He had a great sense of the audience, you know, which I didn't have. So when he said, you know, I'm writing it, and I'm saying, I'm writing my stuff. So मेरी कहानी तो खत्म ही नहीं हो रही थी, उनकी खत्म हो गई. So then he says, see, तुम्हारी you haven't written it yet, so listen to this. I was forced. I said, अरे, what is it about? He said, it's a love story. I said, daddy, every film is a love story. That was my first reaction. And but when he narrated the first 11 scenes, you know, he had set it up so well. The prologue, which is dialogue by dialogue, and you know, I could literally see the scenes in front of my eyes, and it convinced me that this is a legitimate setup for a good love story. But obviously, in my mind, it was a tragic end, which you know, you brought it up, so I think हमें इस बात पर इसी you know वक्त बात करनी चाहिए. बहुत ही unconventional choice था, क्योंकि कौन कमबख्त अपने कहते हैं ना कि बारिश को एक ऐसी फिल्म में लॉन्च करना चाहे जहाँ पर कहेंगे कि जो हीरो है वो मर जाता है. कौन कमबख्त वो हीरो था जिसने कहा कि मैं अपनी पहली फिल्म में खुद को खंजर मारूंगा, और कौन कमबख्त वो डायरेक्टर थे जिनको लगा था कि ये फिल्म चलेगी. सो बट यू आप अड़ गए थे, मुझे ये पता है, किताबों में मैंने पढ़ा है कि आप अड़ गए थे. आपने कहा कि ये एंड चेंज नहीं होगा. Well, actually, मेरे दिमाग में तो it was always like that, and my sister Nuzhat and Amir were involved with Daddy from the beginning. Yeah. So actually, that was his idea also, but somewhere along the line, I think he softened up and he felt that, especially because the first few schedules went well and he thought it was going really well, so maybe he felt safer if it was a happy ending. Correct. But I think originally, his vision was also Romeo and Juliet. Yes. So it's that is the premise of the film. But I want to remind you. Yeah. It's on. Okay. No, I want to remind you, Mansoor, that in the first schedule, we shot the climax, and he had written
Nasir Saab had told us to shoot a happy end also. Okay. So he had told us that you guys shoot both ends. One happy and one sad, which is your tragic end. First schedule mein we were shooting the Ooty part, romantic jungle mein gum gaye, and this climax. So Mansoor and I, Nusrat, all three of us were convinced of the tragic end. So we shot this with a lot of heart and gusto and you know the real feel. And then Mansoor said, now we have to shoot Daddy's version as well. And all of us were like, oh, oh, okay. So I think half-heartedly we kind of... Yeah, no, no, see the proof of the pudding was already there. Because after we shot the tragic ending, so I said, abhi to karna hai, because every evening my father would call and he would not ask anything else. I used to say, happy ending, zarur shoot karna. So that was... I want to add to that, I want to remind both of you all that actually the germ of this story was started when my dad said it has to be a Romeo and Juliet where they die in the end. So that was his first idea. Yeah, wow. And in fact, until we got the prologue in line, there was no story because he said it has to be a reason so strong that there is no possibility of the two families coming together. So that was the first thought in his mind. Yeah, exactly. And it was the prologue was written such that it set the premise of the film. लेकिन क्योंकि आप ये prologue की बात कर रहे हैं उस वक्त मुझे याद है कि ये जो पहला title था, can anybody guess when QSQT was written, the working title क्या था? Except Divya Solgama and Akshay Manmani, और कोई भी ये जवाब दे सकते हैं। हाँ सर, जोर से बोलिए। Cast और crew answer नहीं कर सकते कैसे? नफरत के वारिस। And at this point, Nusrat, I'm going to look at you, क्योंकि मुझे ऐसे क्यों लग रहा है you had something to do with this? That's a false rumor. No, no. ये title पहले था लेकिन is that true? और जब ये फिल्म बन रही थी, जब नफरत के वारिस बन रही थी, एक और चीज बता दूं आपको, of course the tension, the drama, जैसे कि आप कहते हैं, वो दो जो father figures हैं फिल्म में, धनराज और आज, I think this is a moment where all of us will acknowledge Goga Kapoor साहब के लिए जोरदार तालियां हो जाएं। I mean the most डरावना fathers for this generation. लेकिन क्या आप जानते हैं कि जब पहली ये फिल्म लिखी गई थी दो लेजेंड्स को इन दो लेजेंड्स के रोल में कास्ट किया गया था वो दो लोग कौन थे जी हाँ ऐसा ऐसा हमने सुना था आज हम क्लारिफाई करेंगे ठीक है नेवर ओके ऐसी बात हुई थी दैट देयर वाज अ वर्जन एंड देन ऑफ कोर्स दिस वर्जन वाज रिटन लेकिन अगर वो फिल्म उस वक्त बनती या फिर आज भी बनती, what I found was the contemporaryness of this film, because बहुत सारे मोमेंट्स थे जहाँ पर आज भी लोग हंस रहे हैं, ताली बजा रहे हैं, and I just felt कि ये रोमांस आज भी हो सकता है, but I think one of the most beautiful confluences is the fact that there was, you know, the older generation, the more experienced generation, and this new blood. तो आपको लगता है कि this was one of the biggest reasons why the film has turned out the way it is? Well, actually, I think it was a perfect compromise between my father's experience and his style of writing, his humor, you know, his situational understanding, and this little different thing which I was trying to bring in, which was to remove the cliche, you know. So we used to fight a lot. I mean, for there were days when we didn't speak to each other, and Amir and Nusrat would be most worried because unko lagta tha gaadi ruk gayi hai and it won't go ahead. But obviously, the ball was actually in my court because I didn't know how the hell to explain to him what was it that I wanted to do. Correct. So whereas he knew very well what he has done through his whole career and he knows his strong points and all that, but he just wanted to understand ki acha tum kaise likhoge aise. You know what I mean? He would throw the ball in my court, and sometimes I was not able to. I would say it in words. Jim. So it was a perfect. Matlab, if you look at the film, about 50% is exactly his scenes. You know. Yes. And there are roughly half of it which I brought in my sensibility over time. Jim. I think we must at this point talk about the music. मैं जानना चाहूँगी आनंद जी, मलिन जी आपसे कि जब ये फिल्म आप तक आई थी, तो आपको पहला brief याद है? क्योंकि actually conventionally उस वक्त बहुत गाने हुआ करते थे एल्बम्स में। This is actually one of the tightest albums because there's about कितने पांच गाने थे? साढ़े चार exactly। तो आपको याद है कि क्या बोला गया था आपसे?
I think Mansoor was very clear. He didn't want any extra songs and all that. और ये जब नासिर अंकल से जब हम लोग की मीटिंग हुई थी उसके पहले वी हैड मेनी इनफॉर्मल सिटिंग्स जिसको बोलते हैं विद मंसूर जी. तो उसकी जो लाल गाड़ी जो फिल्म में भी है मारुति वैन, तो हम लोग की म्यूजिक सिटिंग उसी में होती थी. तो ही इज टू जस्ट कीप ड्राइविंग डाउन एनीवे कार्टर रोड एंड स्टे राइट डाउन कार्टर रोड बैंड एंड प्ले द कैसेट ऑफ रफ वर्जंस ऑफ द सॉन्ग. मंसूर इज ऑल्सो अवेयर ऑफ दिस इंसिडेंट. इट्स अ वेरी फनी इंसिडेंट. ये जो गाना था ए मेरे हम सफर, तो दैट टाइम मंसूर हैड गॉन टू मांडवा, दैट वॉज हिज हाइड आउट, ही यूज्ड टू गो देयर वेरी ऑफन. एक दिन सुबह सुबह नासिर साहब का फ़ोन है एट अराउंड 8:15 इन द मॉर्निंग. ही वाज टेकन खार एंड देयर हाउस वाज जस्ट अ फ्यू मीटर्स अवे. तो ही टोल्ड मी कि बेटा वो गाना जो है हम लोग को अभी शूट करना है, तो कुछ सोचा है आपने? तो आई थॉट कि मंसूर इज़ नॉट हियर, पर एक तो कुछ ऐसी रफ आइडियाज थे. बोले कि जब वो आएगा तो फिर कर लेंगे. तो मैंने पहली बार जिंदगी में झूठ बोला. ऐसे अंकल हाँ सोचा है, कैसा है? सर बहुत अच्छा है. एंड यू नो द फैक्ट इज बिलीव मी वी वर ब्लैंक. नाउ व्हाट नासिर साहब सेज, ही सेड ही टोल्ड मी दैट मैं ऑफिस के लिए निकल रहा हूँ तो तुम्हारे म्यूजिक रूम में होते हुए जाता हूँ. सो आई सेड कितने बजे तक? आई सेड बस 15-20 मिनट. आई डिडंट नो व्हाट टू डू. आई सेड यार ये मैं पहली बार झूठ बोला और ये तो फंस गया मैं, और वो भी मंसूर ने नासिर अंकल को कैसे टैकल करूँ. I went in the music room, I knew the situation and all that, just closed my eyes, and first instant, ta-ra-ra, ta-ra-ra, ta-ra-ra-ra-ra-ra. So I asked him, kaisa lag raha? He said, bahut acha lag raha. So guitar leke ye baitha. Second half kya karu? Ta-ra-ra-ra, theek hai, ta-ra-ra-ra. जैसे ट्यून आई दिमाग में, ही जस्ट पुट इट ऑन द कैसेट, डोरबेल एंड नासिर अंकल का. ओहो, यू नो उदित जी से मैं, क्योंकि ये मोमेंट है, उनसे ये दो लाइन गवाइएगा प्लीज. या श्योर प्लीज उदित जी प्लीज. नमस्कार, गुड इवनिंग, आदाब. फर्स्ट ऑफ ऑल आई वॉन्ट टू कंग्रेचुलेट एंटायर टीम ऑफ QSQT फॉर कंप्लीटिंग 30 ईयर्स. एंड वॉट एवर आई एम टूडे इट्स बिकॉज ऑफ QSQT. मैं एक जन्म नहीं 7 जन्म तक भी अगर होता है, मैं नासिर साहब, मंसूर भाई, आमिर भाई, आनंद मिलन जी, जूही चावला जी, जितने भी कयामत से कयामत तक से जुड़े हुए आर्टिस्ट हैं, हमारे ताहिल साहब से लेके सब, मैं अपने आप को खुशनसीब समझता हूँ कि मैं मुझे ये मौका मिला. और कयामत से कयामत तक के बारे में जितना भी कहा जाए कम है. हिस्ट्री क्या बोलते हैं, कभी रिपीट नहीं होती. कयामत से कयामत इज लाइक ए हिस्टोरिकल फिल्म, और ये हमेशा लोगों के दिलों में म्यूजिकल सुपरहिट फिल्म में लोग याद करेंगे. पापा कहते हैं बड़ा नाम करेगा बेटा हमारा, ऐसा काम करेगा, मगर कोई न जाने कि मेरी मंजिल है कहाँ. Thank you so much. Thank you. Thank you, Anuj ji. Thank you so much. ये देखो. एक शर्त पे गाऊंगा. आजकल आमिर साहब अपनी फिल्म में मुझे गवाते नहीं हैं. Oh.
मेरी ये जरूरत है मेरा स्टार्ट हुआ है उदित जी के साथ तो ना मैं पहले कंट्रोल कर सकता था अपने डायरेक्टरों को और ना आज मैं कंट्रोल कर सकता हूं विक्टर जी Thank you, Aditi. Thank you for that. Ay, mere hum safar ek zara intezaar. Beech mein ruk raha hu. Abhi bhi aapke liye meri awaaz correct hai. Aap acting एक सवाल करना चाहूंगी जरूर जरूर करिए आपके साथ बैठकर फिल्म में देख रही थी एंड यू आर द मोस्ट अपसेट ड्यूरिंग दैट फिल्म इन द फिल्म थ्रू आउट द फिल्म या लाइक आप इन्हें बचाना चाहते थे लेकिन क्या करें आई प्लेड आमिर सुपर ईगो जी व्हेनेवर ही स्ट्रेस आई एम देयर टू होल्ड हिज हैंड से भाई देखो ये नहीं करना चाहिए ये लड़की ठीक है ये तुम ठीक नहीं मुझे बताइए नासिर साहब ने पहली बार आपको मिलकर कौन सी शर्त रखी थी हाँ ये आपने बड़ा अच्छा सवाल पूछा लेडीज जेंटलमैन जब मैं पहली दफा पहुंचा नासिर हुसैन फिल्म्स आई वाज शूटिंग इन लखनऊ विद सुधीर मिश्रा एंड आई गॉट अ कॉल सेइंग कि भाई बम्बई से एक कॉल आया तो आई सेड वेरी गुड किसका कॉल था कि मेरे का नंबर लिया आपने हाँ साहब नंबर लिया है एक मंसूर साहब को ही है अरे मेरे का मंसूर साहब हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल लाइए दीजिए मुझे एंड आई I called back on that number. It was a residence number. I think Mansoor's ghar ka number. Jahan pe Nuzhat ji ne phone uthaya aur ye wo mere kaha ji main mera naam Rajutshi hai main Mansoor sahab se baat karna chahta hu. Mansoor sahab idhar udhar hain kahiye mere kaha main mujhe message aaya tha ki bhai Nasir Hussain films aaiye. Main Aamir se parichit tha usse pehle we kind of worked together on a film called Holi. तो खैर नुसरत से बात हुई शी सेड यू कम टू द ऑफिस टुमारो एंड आई लैंडेड अप वेरी नर्वस वन ऑफ माय बिग फिल्म्स वेरी अर्ली इन द डे आई वाज अ यंग कोला बच्चा एंड एक्सेप्ट दैट आई हैड अ वेरी आमिर खान टाइप ह्यूज मुच्छी आमिर इज ऑफ टुडे एंड आई हैड अ दाढ़ी वाली ये सब एंड आई वेंट इन नासिर हैलोड प्रेजेंस आई लव्ड हिज रूम ही गॉट अप सेड हेलो कोने में नुसरत जी बैठी हुई थी मुझे याद है मंसूर साहब थे आमिर साहब थे आमिर आई न्यू सो वी हग्ड एंड आई सैट डाउन नासिर साहब ने कुछ बड़े जल्दी जल्दी से कुछ मुझे कहानी सुनाई कि भाई ये है ये है ये है एंड आई सेड यस सर थैंक यू सो मच ये वो एंड देन सडनली आई फाउंड हिम लुकिंग वेरी हार्ड स्टेयरिंग एट मी लाइक रियली स्टेयरिंग तो मैं थोड़ा सा कॉन्शियस हुआ आई डोंट नो वेयर टू लुक एंड ये बात कह रही थी आपसे आप बुरा ना माने मैंने कहा जी कहिए इस वक्त आप जो आपका जो लुक है जी वो निहायत बरखुरदार टाइप है बाय बरखुरदार ही मेंट यू नो लाइक अ सीजनड जेंटलमैन तजुर्बेकार जिसको कहा जाता है एंड ही सेड भाई आप आमिर के हम उम्र टाइप बने हैं तो ये यंग लग रहे हैं तो आप ये दाढ़ी वाढ़ी ये सब मतलब निकाल दें तो बेहतर है तो मेरे का सर मैं कल ही आता हूँ ओनली थिंग इज व्हेन आई टेक इट ऑफ आई लुक लाइक अ लिटिल चूजा इफ दैट्स ओके विद यू सो हियर आई वाज लुकिंग लाइक अ चूजा इन द फिल्म एंड लविंग इट सो दैट वाज कयामत से कयामत तक की शुरुआत नहायत हिस्टोरिक थैंक यू सो मच दिलीप तारण साहब एक सीन है जो आज तक लोग यू नो थिएटर में भी जब सुनते हैं तो वो कांप उठते हैं और वो है मैं आज भी वही धनराज हूँ 14 साल बाद आपने फिल्म में कहा था मैं कहूंगी 30 साल बाद भी ये वही धनराज है कि नहीं लेकिन वो लाइन वो सीन इसके पीछे कुछ तो एक मैजिक है व्हाई डू यू थिंक आज तक ये इतना पावरफुल है पहले तो मैं आप सबको बहुत बहुत
शुक्रिया कहना चाहूँगा कि आप सब आए यहाँ पर आज शाम को और मेरे जितने भी कास्ट और डायरेक्टर हैं और बाकी भी जो यूनिट के लोग हैं मैं आप सबको बधाई देना चाहता हूँ और हमें बहुत खुशी हुई है कि ये फिल्म आप देखने आए और सपोर्ट किया आप लोगों ने ऑल्सो बिग थैंक यू टू रेडियो नशा फॉर होस्टिंग दिस एब्सोल्युटली अमेजिंग इवेंट मैं तो यही कहना चाहूँगा कि ये पिक्चर भी 30 साल बाद वही पिक्चर है जो 30 साल पहले हुआ करती थी तो अभी उसमें से मेरा जो डायलॉग है वो तो डायरेक्टर के नासिर साहब ने वो लाइन्स लिखे और उस समय तो हमने कभी सोचा भी नहीं था कि ये डायलॉग इतना पॉपुलर हो जाएगा और मेरे भी एक्सपीरियंस कुछ जुलसी की जैसे थी मुझे भी मैं बुनियाद कर रहा था उस समय और मुझे याद है कि मुझे फ़ोन कॉल आया नासिर साहब के दफ्तर से किसी ने कहा कि नासिर साहब आपको बुला रहे हैं तो उस ज़माने में तो वही होता था कि भैया मुझे क्यों बुला रहे हैं मैंने कुछ गलती तो नहीं की फिर मैंने सोचा कि भैया मैं तो नासिर साहब को जानता ही नहीं हूँ तो मुझे मैंने क्या गलती की होगी खैर उनका दफ्तर होता था महबूब स्टूडियो के ठीक सामने तो मैं उनके दफ्तर आया और जैसे मैं दफ्तर के अंदर आया तो 3 बच्चे जैसे बैठे हुए थे साइड पे एक मंसूर साहब थे और एक गोरा गोरा सा लड़का था जो रेड लवली चीक्स ऊपर गोरा जो यूं बैठा हुआ था वहाँ चीज था और उनके बगल में नुसरत बैठी थी तो नासिर साहब ने मुझे बहुत मतलब उनने कहानी सुनाना शुरू की उन्होंने जब वो प्रोलॉग के पॉइंट पे आए जब मैं उसको गोली मारता हूँ तो मैंने कहा नासिर साहब हो गया मैं ये रोल करने वाला हूँ आप मैंने सोचा कि आगे जाके माइंड चेंज इज माइंड तो आई सेड नो नो सर आई विल डू दिस रोल इट्स एब्सोल्युटली फैंटास्टिक तो मैंने उनसे ये पूछा उस समय मैंने कहा कि सर इस फिल्म के हीरो कौन है तो उन्होंने कहा वो बैठे वो फिल्म के हीरो है और आमिर जैसे उस स्कूल में करते थे ना टीचर पूछते हम कहते प्रेजेंट मैम इसका हाथ उठाया आप फिर उसको हमने सोचा कि ये मैं क्या कर रहा हूँ मैं स्कूल में फौरन हाथ नीचे रख दिया और मंसूर यूं ही बैठे होते जैसे आज है मुझे बस यंगर उनकी पूछ भी काली थी लेकिन ऐसे ही बैठे थे कि मुझे लग रहा जैसे उनके ये प्रश्न पूछ रहे थे कि ये मैं पिक्चर कर रहा हूँ मैं डायरेक्टर है उस पिक्चर का कि नहीं हूँ मुझे मालूम नहीं it was a fantastic experience और बाद में मैंने जब नासिर साहब जब ये पिक्चर हम शूटिंग कर रहे थे तो एक सवाल मैं नासिर साहब से बहुत पहले से पूछना चाह रहा था वो मैंने हिम्मत उठा के पूछी और मैंने कहा नासिर साहब इस पूरी फिल्म इंडस्ट्री में इतना बढ़िया रोल है इतना पावरफुल रोल है आपने मेरे बारे में कैसे सोचा तुमने कहा गरीब मैंने तुम्हें बुनियाद में देखा था और मैंने कई कैरेक्टर आर्टिस्ट को ये रोल ऑफर किया कई नहीं मतलब 2-3 कैरेक्टर आर्टिस्ट को ये रोल ऑफर किया है लेकिन सबने इनकार किया और इसलिए इनकार किया कि वो बाप नहीं बनना चाहते थे और मैं